सो है गाइस, टेक बाउंडर में आपका स्वागत है। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं कीपैड टाइपिंग के ऑप्शन के बारे में। सो गाइस, बहुत किसी को प्रॉब्लम आ रहा था कीपैड टाइपिंग के ऑप्शन में वॉइस टाइपिंग का ऑप्शन आ गया था। तो आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो उससे पहले हमारे चैनल में नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए ताकि टेक से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें सेटिंग का ऑप्शन में जाना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ एडवांस सेटिंग के ऑप्शन में हमको क्लिक करना है और फिर लैंग्वेज इनपुट में क्लिक करना है और फिर मैनेज कीपैड के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। और यहाँ नीचे गूगल वॉइस टाइपिंग का ऑप्शन में अनेबल है तो उसे डिसेबल सिंपली कर देना है। और यहाँ गूगल इंडिक कीपैड को अगर ऑफ है तो ऑन कर देना है। सो गाइस, वॉइस टाइपिंग की जगह कीपैड टाइपिंग का ऑप्शन आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और वीडियो को शेयर कर देना। और हमारे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे रिलेटेड वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक ले बाय।